हमने आज अपना सफ़र ब्रोगल से शुरू किया, लश्करगाह और अपनी मंजिल क्रॉम्बर लेक पर इसका इख्तिताम किया। रात हमने वकीक कबीले में पड़ाव किया और उन्होंने हमारी खूब मेहमान नवाजी की। आप देख सकते हैं कि हम इस वक्त एक घराने के मेहमान खाने में हैं और उन्होंने हमारे लिए साग और दही का इंतज़ाम किया और इंशाल्लाह सुबह हम ग्रिल से क्रॉम्बर लेक के लिए निकलेंगे। दिस इज़ माई हॉर्स और इनके मालिक का नाम खान है। बहुत ही खूबसूरत और प्यारा घोड़ा है, बल्कि घोड़ा नहीं घोड़ी है। अब हम ग्रिल से लश्करगाह जा रहे हैं और क्योंकि यहाँ पे मज़ीद कोई सड़क नहीं तो हमने हॉर्स जो है वो हायर किए हैं। आपको मेरे पीछे जो पहाड़ नज़र आ रहा है उधर वो वाला वो अफगानिस्तान का पहला शहर है जिसका नाम सरहद है। यहाँ से अफगानिस्तान की जो हदूद है वो बहुत ही करीब है। ये मेरा घोड़ा है जिसका कोई नाम नहीं और इसकी लगाम जो है वो राजी ने पकड़ी हुई है और आगे अली भाई जा रहे हैं जिनके घोड़े का रंग ब्राउन है और एक खोता है जिसके ऊपर हमारा सामान है और हम क्रॉम्बर लेक की तरफ जा रहे हैं। रास्ते में लश्करगाह आएगा और उसके बाद फिर क्रॉम्बर लेक। अब हम लश्करगाह में हैं और ये रेस्ट हाउस है सुल्तान जान का और ये क्रॉम्बर लेक से पहले समझे बेस कैंप है और इसके बाद कोई कैंप नहीं है। इसके बाद क्रॉम्बर लेक ही है। वो जो आपको मेरे पीछे पहाड़ नज़र आ रहे हैं, अगर इनको क्रॉस किया जाए तो आप सीधा यासिन वैली, खंडर और गिलगित को पहुंच जाते हैं। वेरी ब्यूटीफुल। वाइल्ड कैट बिलोंग्स टू लश्करगाह। मैं इस वक्त क्रॉम्बर इन में हूँ जो लश्करगाह में है और हमने यहाँ पे लंच किया। इसके बाद हम अपना सफ़र जो है वो क्रॉम्बर लेक की तरफ करेंगे। ये अफगानी नस्ल का कुत्ता ये हमारे साथ है। ये भी हमारा हम सफ़र है। वो जो दो पहाड़ों के दरमियान आपको रास्ता नज़र आ रहा है इसको अशकोमन पास कहते हैं और ये यहाँ से सीधा यासिन वैली को निकलता है। मेरे पीछे जो आप वैली देख रहे हैं इसका नाम इरशाद है और ये क्रॉम्बर लेक
और लश्कर गाज के दरमियान है। अब हम जिस जगह से गुजर रहे हैं इसका नाम है तीर दस्त। बहुत ही खूबसूरत। ये जो आपको इस वक्त घास नज़र आ रही है इसको लोकल ज़बान में चिम कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे दरख्त नहीं होते और ये जो घास है इसकी जड़ जो है वो जलाने के काम आती है। लोकल लोग जो है इसको ईंधन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। वो आप देख सकते हैं वो जो ब्लैक ब्लैक है वो चिम को सुखाया जा रहा है। इस गधे को हम प्यार से खुर कहते हैं। ये पूरे सफ़र में हमारा सबसे ज़्यादा ताकतवर साथी है और इस वक्त ये घास खाने में मसरूफ़ है। ये मकामी बच्चे बहुत ज़बरदस्त हाइकर और ट्रैकर भी हैं। ये नाला गांव जा रहे हैं अपने रिश्तेदारों को मिलने। इनका ताल्लुक़ इरशाद गांव से है। अब हम नाला गांव से करोंबर लेक के लिए निकल रहे हैं। ये है करोंबर लेक, 14,000 फीट अबव सी लेवल। आप इसको पाकिस्तान की आखिरी लेक भी कह सकते हैं और ये हिडन लेक है क्योंकि इधर सिर्फ 0.5% टूरिस्ट आते हैं। नाले गांव से करोंबर लेक पहुंचते पहुंचते हमें रात हो गई थी। हमने अपना कैंप रात के अंधेरे में लगाया और ये करोंबर लेक का सुबह का खूबसूरत नज़ारा। मैं इस झील की खूबसूरती को अल्फाजों में बयान नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास अल्फाज ही नहीं है। बनाने वाले ने इसकी खूबसूरती में कोई कसर नहीं छोड़ी। जो खूबसूरती आँख देख सकती है वो ज़बान बयान नहीं कर सकती। इसमें कोई शक नहीं, ये कुदरत का एक हसीन तोहफा है और सिर्फ आवारागर्द ही इसको देख सकते हैं और जहां गर्द ही यहाँ तक पहुंच सकते हैं।